गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कल हमने मिसलेनियस एक्सरसाइज स्टार्ट करी थी। आज हम इसके कुछ और क्वेश्चंस करेंगे। सिक्स क्वेश्चन है हमारे पास। फाइंड द एरिया एनक्लोज्ड बिटवीन द पैराबोला वाई स्क्वायर इक्वल 4ax एंड द लाइन वाई इक्वल mx। नाउ दिस पैराबोला इट ओपन टूवर्ड्स राइट, दैट इज इट इज सिमेट्रिक अबाउट एक्स एक्सिस एंड दिस लाइन वाई इक्वल टू एम एक्स। इट पासिस थ्रू द ओरिजिन बिकॉज इट 0 0 सेटिस्फाइज दिस लाइन। सो द फिगर विल बी लाइक दिस, दिस इज अ पैराबोला एंड दिस इज अ लाइन। वी हैव टू फाइंड द एरिया बिटवीन enclosed between the line and the parabola, means this shaded part we have to find out. Now to find this we need the point of intersection of line and the parabola. So we will solve the two equations. From the equation of parabola we can write y equal 2 root a x root ax. This we have taken the positive root for this arc which is above the x-axis, and we have not taken the negative one which shows the arc below the x-axis. Now equation of line is y equal mx, so we will solve these two equations. To find the point of intersection we put y equal to mx from this equation third to in equation number 2, then we get in equation number 1 we get m square x square equal 4ax. Transfer 4ax on the left hand side and take x common, we will have x into m square x minus 4a equal 0. So from here we get either x is 0 or m square x minus 4a equal 0. And from here you will get x equal to 4a by m square. So we have two point of intersection. One is this x equal to 0, and when x is 0 from this equation we third we can write y is also equal to 0. This means 0 0 is one point of intersection, which is this point. And when x is 4a by m square, then y is m into 4a by m square, that is 4a by m. So the other point of intersection is 4a by m square and 4a by m, which is this point A. Now first to find the shaded area, first we find this area OMAO, that is area under the parabola and the x-axis and between this line A. Then we find the area of triangle OMA, that is area covered under the line and the x-axis. And if you subtract these two areas, you will get the shaded area. So first we find the area under the parabola. So it will be integral 0 to the for point A, the value of x is 4a by m square. So 0 to 4a by m square y dx. And here the y stands for the parabola. So from the equation of parabola we have y is equal to 2 root a x to the power half. We put here and then integrate it. 2 root a is constant. It can be taken outside the integration sign. And the integration of x to the power half is x to the power 3 by 2 divided by 3 by 2. Now it put the upper limit first, so it is 4a by m square raised to the power 3 by 2 or 0 pe 0 ho jayega, isliye usko nahi consider karenge. And here we get 4a root a by 3. 4a by m square to the power 3 by 2 can be broken as 1 plus power this 3 by 2 can be broken as 1 plus 1 by 2. So we can write it as 4 root a by 3 into 4a by m square into root 4a by m square. Jaise x ki power 3 by 2 hai, to x or into
रूट एक्स लिख सकते हैं उसे हम, इसी तरह से हमने यहाँ लिखा है। अब 4 का अंडर रूट 2 हो गया और एम स्क्वायर का अंडर रूट एम, देन इट बिकम्स 32 ए स्क्वायर बाय 3m³। नाउ वी विल फाइंड द एरिया विच इज कवर्ड अंडर द लाइन, सो इट इज इक्वल टू इंटीग्रल 0 to 4 a/m² लिमिट्स इंटीग्रेशन की वही रहेंगी y dx। अब यहाँ पर y लाइन के लिए आएगा, तो लाइन की इक्वेशन से y हमारे पास mx था, तो वी रिप्लेस्ड y बाय mx, और m कांस्टेंट है, x का इंटीग्रेशन x² / 2, तो अपर लिमिट रखेंगे पहले और लोअर लिमिट पे तो ये जीरो हो जाएगा, सो वी गेट 4a/m² होल स्क्वायर। ये हो गया हमारा 16a² / m² और m/2 से मल्टीप्लाई करके 8a² / m³। अब हम पैराबोला के अंडर के एरिया में से ट्राइंगल के अंडर का एरिया माइनस कर देंगे टू गेट द शेडेड थिंग, एंड फ्रॉम दीज टू a² / m³ कैन बी टेकन कॉमन, एंड हेयर यू हैव 32/3 - 8। एलसीएम लेके सिंप्लीफाई करेंगे देन वी गेट 8a² / 3 m³। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फाइंड द एरिया ऑफ स्मॉलर रीजन बाउंडेड बाय द इलिप्स एंड द लाइन x/3 + y/2 = 1। ये इलिप्स का में x का डिनोमिनेटर ग्रेटर है, इस मीन्स इसकी मेजर एक्सिस x एक्सिस है, तो इसे हम अगर हम इलिप्स के जनरल फॉर्म से कंपेयर करें x² / a² + y² / b² = 1, तो a² की जगह 9 है, मीन्स a³ आ गया आपके पास, और b² की जगह 4, तो b² आ गया, इसका मतलब सेमी मेजर एक्सिस 3 हो गई और सेमी माइनर एक्सिस 2 हो गई। नाउ वी कैन फाइंड द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ इलिप्स विद एक्स एक्सिस एज y को 0 रखेंगे तो x हमारे पास ±√3 आ जाएगा, और y को 0 x को 0 रखेंगे तो y ±2 आएगा, तो हमारे पास इलिप्स का x एक्सिस और y एक्सिस के साथ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया 30 - 30, ये x एक्सिस के साथ है, और 0 to 0 - 2 y एक्सिस के साथ। सो जब आप इलिप्स बनाएंगे, इसका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन विद x एक्सिस ये 30 हो गया, दूसरा -30, इसी तरह से y एक्सिस के साथ 0 to 0 - 2। ये आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं इलिप्स की इक्वेशन से, क्योंकि इलिप्स की इक्वेशन में हमारी सेमी मेजर एक्सिस 3 आई थी, इसका मतलब ये डिस्टेंस 3 है, और सेमी माइनर एक्सिस 2 थी, इसका मतलब ये डिस्टेंस 2 है, तो ये 30 हो जाएगा पॉइंट और ये 0 2, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। लाइन की इक्वेशन है, तो पहले एक बार y को 0 रखेंगे तो x³ आ जाएगा, x को 0 रखेंगे तो y² आएगा, तो दो पॉइंट्स आ गए हमारे लाइन के। अब इसको प्लॉट करेंगे तो हमारे पास ये लाइन आएगी। नाउ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमें यहीं से पता चल गया लाइन और इलिप्स का, तो हमें अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है, इक्वेशंस को सॉल्व करके निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब इन दोनों के बीच में जो स्मॉलर पार्ट का है, लाइन और सर्कल के बीच का जो स्मॉलर एरिया है ये वाला, ये शेडेड एरिया हमें फाइंड आउट करना है। अब इसको फाइंड आउट करने के लिए अगर हम OABO वाले एरिया में से, मतलब इस आर्क के अंडर का एरिया और एक्स एक्सिस के बीच का जो एरिया है, इसमें से अगर ट्राइंगल वाला एरिया माइनस कर देंगे तो हमारे पास ये शेडेड एरिया आ जाएगा। सो वी फर्स्ट फाइंड द एरिया विच इज कवर्ड अंडर द आर्क AB ऑफ द एलिप्स, वी गेट इंटीग्रल x की लिमिट्स क्या हैं यहाँ इस कंप्लीट एरिया के लिए, x की लिमिट 0 से 3 तक है, तो 0 to 3 y dx, क्योंकि आप x एक्सिस के साथ एरिया निकाल रहे हैं तो y dx आ जाएगा, और y हम यहाँ से इलिप्स का की इक्वेशन से रखेंगे, इलिप्स की इक्वेशन थी हमारे से y आएगा y² / 4 1 - x² / 9 हो जाएगा, इसे आप एलसीएम लेंगे तो 9 - x² / 9, देन इट बिकम्स y² = 4/9 × 9 - x². सो y बिकम्स 2/3√9 - x². ये क्योंकि हम x एक्सिस के ऊपर वाले आर्क के लिए लिख रहे हैं, इसलिए हमने केवल पॉजिटिव रूट लिया है यहाँ। नाउ
इस y की वैल्यू यहाँ रखेंगे और इसके बाद इसमें 2/3 तो कांस्टेंट है, इसे हम अंडर रूट 3² माइनस एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगाएंगे जो एक्स बाई टू रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स एक्स बाई ए होता है। तो यहाँ पर ए की जगह आपके पास 3 है, सो वी विल हैव एक्स बाई टू अंडर रूट 3² माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 3² बाई टू साइन इनवर्स एक्स बाई थ्री। लिमिट्स रखेंगे 0 to 3, तो 3 पे ये वैल्यू 0 हो गई और यहाँ से 9/2 साइन इनवर्स 1 आएगा और साइन इनवर्स 1 5/2 होता है। 0 पे ये दोनों टर्म 0 हो जाएंगे क्योंकि ये भी 0 हो जाएगा और साइन इनवर्स 0 भी 0 होता है। सो वी हैव 2/3 इंटू 9π/4, सो इट बिकम्स 3π/2। नाउ एरिया अंडर द ऑफ ट्राइंगल ओ ए बी मीन्स एरिया बाउंडेड बाई लाइन एंड एक्स एक्सिस। तो इस केस में भी लिमिट्स तो वही हैं 0 से 3 तक हमारी, लेकिन यहाँ पर अब y हमारा लाइन की इक्वेशन से आएगा क्योंकि हम लाइन के अंडर का एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं। सो यहाँ से लाइन की इक्वेशन से ये 2/3 इंटू 3 माइनस एक्स आ जाएगा और इसको इंटीग्रेट करेंगे, 3 का इंटीग्रेशन 3x, एक्स का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर बाई 2। 2/3 कॉन्स्टेंट था वो आप बाहर निकाल सकते हैं। लिमिट 0 to 3 है तो पहले 3 रखेंगे, 0 पे तो 0 हो जाएगा इसलिए 3 रखेंगे, तो 9 - 9/2 सिंप्लीफाई करके हमारे पास ये 3 आए। अब आप आर के अंडर के एरिया में से लाइन के अंडर का एरिया माइनस करेंगे, सो 3π/2 माइनस 3, सो 3 कैन बी टेकन कॉमन, 5/2 माइनस 1, सो इट बिकम्स 3/2 इंटू π - 2 स्क्वायर यूनिट्स। That's all for today. Thank you.